बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामुअलैकुम। हाउ आर यू स्टूडेंट, होप यू ऑल गुड इंशाल्लाह। लेवल 4, इट इज़ योर कंप्यूटर चैप्टर नंबर 2, द सिस्टम यूनिट। बट बिफोर स्टार्टिंग आवर चैप्टर, आई वांट यू ऑल टू प्लीज गो टू यूट्यूब एंड सब्सक्राइब द चैनल द सेंट्रल स्कूल एंड प्रेस द बेल आइकन सो यू कैन गेट ऑल द अपकमिंग वीडियोज। थैंक यू। नाउ come back to our book, chapter number 2, inside the system unit. Inside the system unit we will see that which are the important things here. Inside the system unit there is the power supply, motherboard, microprocessor, RAM, hard disk, ROM, IO ports and cards, modem, CD drive, floppy drive, and then there is a test on all these contents which we will learn at the end of the chapter. Now we need to move toward our page number 12. On page number 12 there is a system unit. Dear student, you can see that system unit, it is written here in the bracket CPU. I will cross it, this word CPU, because, and I will tell you the reason why I have crossed it, and you on your book you will cross it as well. Now what the system unit is? System unit is like a box. System unit is like a box. It's a combination of different parts and components. There are the essential part of any type of CPU. In the absence of any single part, the computer cannot perform its function completely or partially. We can divide the parts of a system into two categories, essential parts and the optional part. So yahan pe reading ke baad hamari samajh mein ye baat aayi ki system unit is like a box. Ek box ki tarah ka hota hai aur isme hamare paas kya hota hai? There are few components in it. In components mein kuch aise parts hain without which we can't do any work on the computer. To zahir hai wo cheez jo jiske bagair koi working possible nahi, that is called the essential part or essential component. Agar hum kisi cheez ke bagair kaam chala sakte hain, that is called the optional part. Now today we will discuss in detail that what the essential parts in the computer. But before going into detail into essential part, I want to explain why I have cut CPU here. Students, there are misunderstanding about the system unit and the CPU. हमारा जो एक box होता है black या silver color में, दो तरह का होता है, desktop और जो है वो tower. अब ये जो system unit होता है, लोग इसको मोस्टली दे कॉल्ड इट CPU, जबकि ये CPU नहीं होता. इसको क्या बोलते हैं, उस बॉक्स को क्या बोलते हैं, उस बॉक्स को सिस्टम यूनिट बोलते हैं. ठीक है, सिस्टम यूनिट के अंदर CPU होता है, और वो कहाँ होता है, आई विल शो यू द पिक्चर इन अ मिनट और टू. नाउ यू विल बी एबल टू अंडरस्टैंड एंड यू नो दैट वी विल नॉट मिसअंडरस्टैंड द सिस्टम यूनिट विद द CPU. ओके, so CPU is something else and system unit is something else. Okay dear students, can you see that there are many system units here? These are all system unit, and in this picture you can see inside of the system unit there are many other component attached in it. So we will check all these in detail. Look inside of the system unit. So this box is called system unit. This box is not CPU. Okay, this box is not CPU. Now in this box we have many different parts, we have many different component in it. Now we will discuss in detail which parts are essential components of our system unit. Sabse pehle power supply. Computer is an essential or is an electronic machine, so it need electricity to work.
The power supply provides electricity to each and every part inside the CPU and the parts outside the CPU. The computer is useless without power supply. So power supply is a very very essential component or essential part of our system unit. अगर आप अपने system को अपने unit को power supply यानी कि electricity provide नहीं करेंगे, you can't do any work because you can't turn it on. आप अपने computer system को on ही नहीं कर पाएंगे तो आप काम कैसे करेंगे. So power supply is the essential component. तो हम पहली चीज़ जो हमने सीखी that is the power supply. पावर सप्लाई इज़ द वेरी वेरी असेंशियल कंपोनेंट. आपको पता है कि हर इलेक्ट्रिकल डिवाइस या इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस जो होती हैं वो इलेक्ट्रिसिटी के बगैर उनको रन करना पॉसिबल नहीं होता. नंबर सेकंड असेंशियल कंपोनेंट ऑफ आवर सिस्टम यूनिट इज़ मदरबोर्ड. मदरबोर्ड अगर आप यहाँ पे इस पिक्चर में देख सकें, देर इज अ बोर्ड हियर. लुक, दिस इज द मदर बोर्ड. मदर बोर्ड क्या करता है? मदर बोर्ड इज ऑल्सो नोन एज द मेन बोर्ड. मदर बोर्ड का दूसरा नाम क्या है? मेन बोर्ड. अब मेन बोर्ड ऑफ अ कंप्यूटर सिस्टम ये है, इट प्रोवाइड्स अ प्लेटफॉर्म टू अटैच द अदर पार्ट टू द कंप्यूटर सिस्टम. देखिए क्या करेगा मदर बोर्ड. मदर बोर्ड क्या करेगा? बहुत से दूसरे कंपोनेंट्स को अटैच कर लेगा अपने साथ, यानी कि देर आर मैनी अदर कंपोनेंट्स विच आर अटैच टू इट. मैनी कंप्यूटर पार्ट्स सच एज माइक्रो प्रोसेसर. कौन कौन से? माइक्रो प्रोसेसर, रोम, रैम, आईओ कार्ड्स, आईओ पोर्ट्स लोकेटेड ऑन द मदरबोर्ड. अब आपको इनमें से बहुत सारी चीज़ों का नहीं पता होगा जो कि हम अभी डिस्कस करेंगे डिटेल में कि माइक्रो प्रोसेसर क्या होता है, रोम किसको कहते हैं, रैम क्या चीज़ है. आई विल टेल यू एवरीथिंग इन डिटेल. अभी आपने ये याद रखना है कि वी हैव टू असेंशियल कंपोनेंट, वन इज़ द पावर सप्लाई, सेकंड वन इज़ द मदरबोर्ड. और मदरबोर्ड जो है उसको सेकंडली हम क्या कह सकते हैं? मेन बोर्ड. फाइन. नंबर थ्री, माइक्रो प्रोसेसर. माइक्रो प्रोसेसर कंट्रोल एंड प्रोसेस ऑल द एक्टिविटीज ऑफ अ कंप्यूटर सिस्टम. Mainly it transform input into output. Microprocessor का क्या काम है? ये हमारी input को output में convert करता है. Input और output क्या होते हैं? Input वो होती है जो भी information या जो data हम computer में enter करते हैं, that is called the input. And the information or the result which we can get from the computer is called the output. This is a part which define as the define the model of the computer. और microprocessor वो चीज़ होती है जो हमारे computer की technology को define करता है. हमें ये पता चलता है कि ये new technology computer है या old technology based है. तो इसमें बहुत सी different types होती हैं. There are 386, 486, Pentium, Pentium 3, Pentium 4, etc. ये सारी जो हैं वो microprocessor की वजह से हमारे computers के name है. कंप्यूटर कैपेबिलिटी इज़ बेस्ड ऑन माइक्रो प्रोसेसर मॉडल. तो इसका मतलब क्या होगा? कंप्यूटर की जितनी भी एफिशिएंसी है, वर्किंग है, टेक्नोलॉजी, मॉडर्न टेक्नोलॉजी है, वो सब किसके ऊपर बेस करती है? माइक्रो प्रोसेसर ऑफ द कंप्यूटर. तो माइक्रो प्रोसेसर एक चीज़ यहाँ पर और क्लियर करना ज़रूरी है. एक्चुअली माइक्रो प्रोसेसर इज़ द CPU ऑफ योर कंप्यूटर. क्या मैंने कहा? माइक्रो प्रोसेसर इज़ द CPU ऑफ योर कंप्यूटर. जो सिस्टम यूनिट होता है वो जो बॉक्स होता है वो CPU नहीं होता, बल्कि दिस इज़ द CPU. ये हमारा सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट होता है जो कि हमारे कंप्यूटर की कंप्लीट प्रोसेसिंग को डिफाइन करता है. अंडरस्टूड? तो थर्ड एसेंशियल कंपोनेंट इज़ द माइक्रो प्रोसेसर. आफ्टर दिस वी आर गोइंग टूवर्ड द रैम. RAM. If you noticed RAM here, RAM is a combination of three letters R, A and M. So it means that it is an abbreviation of some other three words. R is random, A for access, M for memory. By the combination of these three words, it is random access memory. Okay? So what is the RAM? RAM is the memory. And which memory? Random access memory.
तो अगर आपसे पूछें व्हाट इज़ द रैम, सो रैम इज़ द रैंडम एक्सेस मेमोरी, इज कॉल्ड द प्राइमरी स्टोरेज एरिया. सो देर आर मैनी इम्पोर्टेंट थिंग्स इन द रैम. रैम जो होती है दैट इज़ द प्राइमरी स्टोरेज. इसकी सिंपल एग्जाम्पल इज दैट वेन यू आर टाइपिंग समथिंग ऑन योर कंप्यूटर, इफ यू आर डूइंग सम वर्क ऑन द कंप्यूटर, द डेटा यू आर giving to the computer, you are giving some sort of input through the computer, that is stored in the computer for some time. When you shut down your computer, it will not be stored in it. तो ये आपका ये काम कहाँ पर हो रहा है, this is RAM. RAM इस काम के लिए responsible है. RAM क्या करेगी, जो भी data आप अपने computer में save करेंगे, आप enter करेंगे, that will be RAM which will store it. But this storage will not be permanent, but it will be temporarily. थोड़ी देर के लिए इसको करेगा. When you shut down without saving, it will not save on the computer. Only when the computer is executing or running a program, ये तब तक save रहेगा जब तक हम उस program को run करेंगे. जब आप program को बंद कर देंगे या आपका computer shut down होगा या light चली जाएगी, electricity fail हो जाएगी, आपकी power supply बंद हो जाएगी, तो then you are not having that program on your computer because it was done in the RAM only. क्योंकि हमारी जो RAM थी computer की, that was accessing that random access memory. तो यहाँ पर जो सबसे important point है वो क्या है, what RAM is abbreviation for. तो RAM किसका abbreviation होता है, random access memory. second important thing is here कि ये हमारा प्राइमरी स्टोरेज एरिया होता है. और थर्ड इम्पॉर्टेंट थिंग इज दैट कि ये हमारी क्या होती है, स्टोरेज डाटा की जो होती है दैट इज़ टेम्पोरेरली. यहाँ पे जो स्टोरेज होगी वो क्या होगी, टेम्पोरेरली होगी, परमानेंट नहीं होगी. ओके तो आपने यहाँ पर ये चीज़ें याद रखनी है. उसके बाद हमने अभी एक मदरबोर्ड पढ़ा था जो कि मेन बोर्ड है, और आपका ये जो रैम है ना, रैम जो है ये भी आपका हार्ड पार्ट है, और ये यहाँ पर जाके अटैच हो जाता है मदर बोर्ड के साथ. फाइन, आपका जो रैम है वो किसके साथ अटैच होता है, मदर बोर्ड के साथ. और ये इसके अंदर जो है वो एक चिप सी होती है. चिप जो होती है वो लोकेट होती है कहाँ पर, इसके अंदर चिप होती है. चिप लोकेट होती है मदर बोर्ड में. सो अभी हमने ये पढ़ा था कि मदरबोर्ड बहुत से दूसरे कंपोनेंट्स को अपने साथ अटैच करता है. यू कैन यू सी दैट रैम इज़ हियर. अभी मैंने आपको यह बताया कि रैम इज़ अटैच्ड ऑन द मदरबोर्ड, ऑन द मेन बोर्ड. यू कैन रिमूव द रैम फ्रॉम द मदरबोर्ड और यू कैन अटैच द रैम टू द मदरबोर्ड. तो यहाँ से हमें फोर असेंशियल पार्ट्स हमने आज पढ़े, जिनमें फर्न था पावर सप्लाई, सेकंड था मदरबोर्ड, थर्ड था माइक्रो प्रोसेसर, फोर्थ था रैम. इन चारों की प्रेजेंस का हमें पता चला कि दिस इज़ वेरी इंपॉर्टेंट फॉर द कंप्यूटर टू रन अ प्रोग्राम और एग्जीक्यूट अ प्रोग्राम, बिकॉज अगर इनमें से कोई एक भी मिस होगा तो वी कांट रन एनी प्रोग्राम ऑन द कंप्यूटर. और इसके अलावा यहाँ इन चारों को पढ़ने के बाद द वन थिंग विच यू कैन कम टू नो इज दैट कि ये सारे के सारे हार्ड पार्ट्स ऑफ द कंप्यूटर हैं. पावर सप्लाई स्विच होता है, हार्ड पार्ट है. मदरबोर्ड हार्ड पार्ट है, एक बोर्ड है जिसको आप टच कर सकते हैं. बट डो नॉट टच विदाउट द परमिशन ऑफ योर एंड विदाउट द प्रेजेंस ऑफ योर पेरेंट्स. व्हेनेवर यू वांट टू सी एनीथिंग यू नीड टू टेल योर पेरेंट्स, दे विल असिस्ट यू एंड दे विल शो यू द मदरबोर्ड, ऑल द हार्ड पार्ट्स ऑन द कंप्यूटर. This microprocessor is again the hard part of the computer, and this RAM is hard part of the computer. So these are the hardware of the computer. Okay students, today now we are finishing our lecture here for today. Today you will revise and read it again with the help of your parents at home, and inshallah we will continue our other essential parts on tomorrow. Until then, take good care of yourself. Allah Hafiz.